में बहुत ही मस्त है बच्चों कार्टून। जी हाँ दोस्तों, हम चलाने वाले हैं मस्त लैम्बोर्गिनी। तो उससे पहले आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बच्चों बिना वीडियो काटे ये खूब मस्त स्टंट करने वाले लैम्बोर्गिनी को बिना हम रफ्तार को रोके इतना तेज चलाएंगे दोस्तों कि आप सब बहुत ही हैरान हो जाओगे। जी हाँ बच्चों, अभी करने वाले हैं हम शानदार स्टंट। तो दिल थाम के बैठिए और स्टंट होने वाला है अब खत्म। जी हाँ दोस्तों, आप यदि हमारे वीडियो को लाइक कर दोगे तो हम आपको चॉकलेट्स देंगे। तो चलो दोस्तों, चॉकलेट्स आप सभी को दे ही देते हैं। तो खाइए, ये देखो चॉकलेट्स मिल रहे हैं सारे कुछ उड़े होंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आप सभी हमारे वीडियो पर नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए अब चलाने वाले हम मस्त लैम्बोर्गिनी को। तो बच्चों खटक खटक लाइक करो, लाइक करना ना भूलो। चलते चलेंगे और रफ्तार को अपनी कम नहीं करेंगे और उड़ेंगे भी और गिरेंगे भी, क्योंकि हमें सुपर हीरोज। जी हाँ दोस्तों, इसे और कोई नहीं, इसे सुपर हीरो चला रहा है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को